मतलब आप पूजा करते हो पास में आ जाते हैं, पेड़ों में आके बैठ जाते हो। पर भाई साहब आप एक पंखा चलाते हो उससे कभी टक्कर नहीं लगे? खतर के ना मतलब इतना ऊपर नहीं उड़ पाते? हाँ ये तो पंखे से तो पंखे चलने डर लगता है क्या? हाथ पे खड़ा कर। उतर अच्छा है लेकिन सारा बूढ़े तो जब तक तेरे हाथ पे बैठेगा ऐसे। अच्छा किस्मत से मेरे को दिया इस बार तगड़ा है एक बार। अच्छा है, पंख काट रखे हैं इसके। पंखा दिए मैंने गया अभी बिना पंखे से टक्कर वो नहीं उड़ता, वो नहीं उड़ते बेटा, वो नहीं उड़ते। यार कुछ तोता बन गया है वो। इसके सिर पे हाथ घुमा इसको दर्शो, ओ माधव, ओ माधव, माधव इसको बोलो मेरा नाम माधव है, आपका नाम क्या है, पूछो उसको। आपका नाम क्या है पूछो। आपका नाम? मेरा नाम दोस्त। पूछो पूछो पूछो। दोनों नारी जोड़ा अलग अलग है।